स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल डॉक्टर मणि में। दोस्तों आज हम आपको टोरेक्स टेबलेट खाने के फायदे के बारे में बताने जा रहे हैं कि इस टेबलेट को खाने से लोगों को क्या क्या फायदा होता है, इसे हमें कब प्रयोग करना चाहिए, क्या इसका कोई साइड इफेक्ट है कि नहीं है और इसका प्राइस क्या है, किस कंपनी द्वारा बनाया गया है। दोस्तों अगर अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो बेल आइकन वाला बटन दबा करके चैनल को सब्सक्राइब फॉलो शेयर करते रहें ताकि आपके बीच में और भी अच्छी वीडियो लाते रहे। दोस्तों यह टोरेक्स टेबलेट जो है यह सूखी खांसी के इलाज में प्रयोग किया जाता है। इसके साथ साथ यह टेबलेट जो है टोरेक्स यह एलर्जी के लक्षणों के इलाज में भी प्रयोग किया जाता है। जैसे अगर आपको सर्दी हो रहा है, नाक से पानी आ रहा है, आंख से पानी आ रहा है, या बहुत ज्यादा आपको छींक आ रहा है, या आपके नाक और गले में आपको खुजली हो रहा है, और इसके साथ साथ यह आपके बंद नाक में राहत देता है। यह आपके जमे बलगम को ढीला करके यह बाहर निकलने में आसानी कर देता है। अगर आपके सीने में या नाक में या गले में आपके बलगम जम गया है तो उतने समय यह आपके फेफड़े में जमे बलगम को या ढीला करके आसानी से बाहर निकालने में बहुत ज्यादा मदद कर देता है। जिन लोगों को बार बार सर्दी हो रहा है, बार बार जुकाम हो रहा है, तो उतने समय यह टेबलेट बहुत कारगर दवा है जो आपके लिए एक अमृत के समान है। तो उतने समय इस टोरेक्स टेबलेट का प्रयोग करके आप अपने सूखी खांसी और सर्दी जुकाम या जमे बलगम को आप आसानी से बाहर निकाल सकते हैं और अपनी खांसी को आप सही कर सकते हैं। दोस्तों चलिए जानते हैं कि इस टेबलेट में कौन कौन से इंग्रेडिएंट मिलाए गए हैं जो इतने सारे फायदे देते हैं। दोस्तों इस टोरेक्स टेबलेट में 3 तरह का इंग्रेडिएंट मिला करके यह टेबलेट तैयार किया गया है। जैसे डेक्स्ट्रोमेथर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड यह 10 mg मिलाया गया है, और फेनाइलेफेरिन हाइड्रोक्लोराइड जो है वह 5 mg मिलाया गया है, और क्लोरोफेनामाइड मिलेट जो है वह 2 mg मिला करके यह टेबलेट तैयार किया गया है, जो आपके बार बार एलर्जी को यह बहुत जल्दी राहत देता है और जमे बलगम को ढीला करके यह बाहर निकाल देता है। चलिए जानते हैं इस टेबलेट को खाने का सही तरीका क्या है। दोस्तों अगर आप एडल्ट हैं तो 1 गोली सुबह 1 गोली शाम खाना खाने के बाद आप नॉर्मल पानी या गुनगुने पानी के साथ इसे दिन में 2 बार ले सकते हैं। चलिए जानते हैं क्या इस टेबलेट का कोई साइड इफेक्ट है कि नहीं है। दोस्तों ऐसे तो इस टोरेक्स टेबलेट का कोई भी साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलता है। अगर आपके शरीर में इस दवा को लेने के बाद कोई भी बदलाव या चेंजिंग नजर आ रहा है तो उतने समय इस दवा को बंद कर दे। जैसे आपको मिचली आ रहा है, पेट दर्द कर रहा है, चक्कर आ रहा है, अपच हो रहा है, पसीना आ रहा है, शरीर में रेशे पड़ रहे हैं या खुजली हो रही है, तो उतने समय इस टेबलेट को बंद कर दे और तुरंत नजदीकी डॉक्टर से संपर्क करें। दोस्तों चलिए जानते हैं कि यह टेबलेट जो है किस कंपनी द्वारा बनाया गया, इसका प्राइस क्या है और एक स्टिक में कितना टेबलेट आता है। दोस्तों यह टर्की फार्मास्यूटिकल लिमिटेड द्वारा बनाया गया है, जो 10 टेबलेट का एक स्टिक आता है, जो आप किसी भी रजिस्टर्ड मेडिकल स्टोर पर टोरेक्स टेबलेट नाम बता करके लगभग आपको यह 10 टेबलेट जो है वह 70 रुपए का किसी भी रजिस्टर्ड मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगा। तो उतने समय इस टेबलेट को लेकर के आप अपनी सूखी खांसी को, आप बार बार होने वाली एलर्जी को आप इस टेबलेट को लेकर के आप सही कर सकते हैं। दोस्तों कोई भी दवा लेने से पहले आप नजदीकी डॉक्टर से कंसल्ट कर ले, सलाह ले ले, उसके बाद ही कोई दवा का प्रयोग करिए। दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो डॉक्टर मणि चैनल को फॉलो शेयर सब्सक्राइब करते रहें ताकि आपके बीच में और भी अच्छी वीडियो लाते रहे। देर ना करते वीडियो कहीं विराम देते हैं। जय हिंद, जय भारत।